तो दोस्तों यह दादी तरबूज काटती है और अपने हाथ में पहनने के लिए कंगना बनाती है, लेकिन तभी इसका नालायक बेटा आ जाता है और इस तरबूज को खा जाता है और दादी पर जोर जोर से चिल्लाने लगता है। और दूर खड़ा होकर दादाजी अपने नालायक बेटे की सारी करतूतें देख लेता है। यह सारी चीजें देखकर उसको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, इसलिए वह दादी जी के लिए एक ऐसी चीज बना देंगे जिसे देखकर वे बहुत ही खुश हो जाएंगी। इसलिए दोस्तों यह दादाजी जंगल में जाते हैं और वहाँ से एक लकड़ी लेते हैं और उसे बहुत ही बारीकी से काटते हैं। और तभी यहाँ पर इनका नालायक बेटा आ जाता है और अपने पिताजी से बहस करने लगता है और बहस कर यहाँ से चला जाता है। तभी इसे सरप्राइज रखता है और दादी के पास गिफ्ट देने के लिए ले जाता है। दादी ये देखकर बहुत ही खुश होती